So question है, although my emotional bond with my husband is getting better, ये हमारी एक wife का question है जो 8 months से recovery में है. Okay. She says कि emotionally हम better हो रहे हैं, yet at times I remember उनके जो past बीमारी की वजह से extra marital relationship रह चुके हैं, कुछ ऐसे moments. So कभी कभी मतलब उनको वो बातें याद आ जाती हैं. So how should she work on that? दो तीन चीजें हैं. You want to forget it or you want to forgive him? You answer me. You want to forget him. You want to forget his extramarital relation or you want to forgive him? Yeah, answer deo na si pehla. You can't say forget and forgive. Eh na kehna kadi. Theek hai? Hun main si dasso ke je tusi ek addiction nu maaf karta, forgive kar liya, ਉਹਦਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਐਨ ਅਨਦਰ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਕਾਮਨ. ਜਿਹੜੀ ਇਨਫਰਡੈਲਿਟੀ ਹੈ, ਇਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਏ ਪਾਰਟ ਆਫ ਮੂਡ ਡਿਸਆਰਡਰ. ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਏ ਪਾਰਟ ਆਫ ਮੂਡ ਡਿਸਆਰਡਰ. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਲਕੋਹਲਿਜ਼ਮ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਰੋਇਨ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਗਰਟ ਹੈ, ਟੋਬੈਕੋ ਹੈ, ਇਨਫਰਡੈਲਿਟੀ ਇਜ਼ ਅਨਦਰ ਐਡਿਕਸ਼ਨ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਹਾਂ, ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜਨਰਲੀ ਜਿਹੜੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਵਿਮੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਦੇ ਕੈਨ ਫਾਰਗੈਟ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਦੇ ਕੈਨ ਫਾਰਗਿਵ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਆਲਸੋ, ਬਟ ਦੇ ਕੈਨੋਟ ਫਾਰਗੈਟ ਔਰ ਫਾਰਗਿਵ ਅਨਦਰ ਲੇਡੀ ਇਨ ਦੇਅਰ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ. ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਸਿਟਿੰਗ ਦੇਅਰ ਵੇਅਰ ਦਾ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਵਾਜ਼ ਸਿਟਿੰਗ, ਸੇਮ ਏਰੀਆ, ਸੇਮ ਆਪ ਕੁਛ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਮਿਲੈਰਿਟੀਜ਼ ਹੈ. ਦੋਨੇ ਹੀ ਸ਼ਾਰਟ ਟਰਮ ਫੋਕਸ ਹੈ, ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮੀਡੀਏਟ ਗ੍ਰੈਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ. ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਲੂਜ਼ ਹੋ ਹੀ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਹੀ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਲੁਕਿੰਗ ਫਾਰ ਅਨਦਰ ਸਬਸਟੀਟਿਊਟ, ਐਂਡ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ. ਆਈਦਰ ਖਾਣੇ ਦੀ ਆਏਗੀ, ਔਰ ਇਹਦੀ ਆਏਗੀ, ਜਾਂ ਨੀਂਦ ਦੀ ਆਏਗੀ, ਜਾਂ ਫੋਨ ਦੀ ਆਏਗੀ, ਜਾਂ ਪੋਰਨੋਗ੍ਰਾਫੀ ਦੀ ਆਏਗੀ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਕੁਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ, ਫਰਗੈਟ ਐਂਡ ਫਰਗਿਵ, ਦੈਟਸ ਅ ਤੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਭੁੱਲਣਾ ਹਮਨੇ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਹਮ ਇਹ ਕਹਤੇ ਹੈ. ਜਾਂ ਪੇ ਨਾ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਯੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਤੀ ਕਿ ਜਬ ਹਮ ਕਹਤੇ ਹੈ ਡਾਟਾ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ, ਤੋ ਡਾਟਾ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਉਨ ਆਪਣੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਕੋ ਯਾਦ ਕਰਾਤੇ ਹੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ, ਇਸ ਦਿਨ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪੇ ਆਪਨੇ ਯੇ ਕੀਆ ਥਾ, ਆਪਕੀ ਕਾਰ ਵਹਾਂ ਪੇ ਲਗੀ ਥੀ, ਹਮ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਬਚੇ ਥੇ, ਆਪਕੀ ਇਤਨੀ ਲੜਾਈਆਂ ਹੋਈ, ਹਮ ਆਪਕੋ ਵਹਾਂ ਸੇ ਉਠਾ ਕੇ ਲਾਏ. ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਫਰਗੈਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ. ਫਰਗਿਵ ਕਰਨਾ ਔਰ ਫਰਗੈਟ ਕਰਨਾ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਕ੍ਰੀਏਟ. ਫਰਗਿਵ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਨੇ ਉਸਕੋ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ, ਉਸਕੋ ਪੱਥਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ. ਵੋ ਤੋ ਆ ਗਈ, ਮਤਲਬ ਹੀ ਇਜ਼ ਔਨ ਦਾ ਡਾਊਨ ਹਿਲ ਟਰੈਕ, ਵੋ ਤੋ ਨੀਚੇ ਜਾ ਹੀ ਰਹਾ ਹੈ. ਤੋ ਆਪਣੇ ਕਿਸੀ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਮੇਂ, ਯੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਕੇ ਸਾਥ, ਹਮਾਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਭਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰਟੀਕੁਲਰਲੀ ਇਨ ਦ ਹਮਾਰੀ ਵਿਮੈਨ ਕੇ ਸਾਥ ਯੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਿ ਘਰ ਕੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਖਰਾਬ ਹੋਣੇ ਕਾ ਏਕ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਫਾਰਗਿਵ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ, ਐਂਡ ਹਮ ਸੋਚਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਫਾਰਗਿਵ ਕਰ ਦਿਆ ਤੋ ਯੇ ਤੋ ਫਿਰ ਮਿਸ਼ਨ ਆਫ ਲਾਈਫ ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਆਪ ਕਿਸੀ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਫਾਰਗਿਵ ਕਰਤੇ ਹੋ ਫਾਰ ਦਾ ਕਪੈਸਿਟੀ ਸ਼ੀ ਹੈਜ਼ ਔਰ ਹੀ ਹੈਜ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਜਨਰਲੀ ਨਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਡਾਟਰ ਇਨ ਲਾਅ, ਮਦਰ ਇਨ ਲਾਅ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਐਂਡ ਸੋ ਮੈਨੀ ਅਦਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਵਿੱਚ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਆਪਕੋ ਸਾਰੇ ਪਤਾ ਹੈ. ਤੋ ਵਹਾਂ ਪੇ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਨਾ ਫਾਰਗਿਵ ਐਂਡ ਫਾਰਗੈਟ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ. ਸੋ ਦੈਟਸ ਅ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ. ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਮੈਨੇ ਆਪਕੋ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਕਿ ਆਪ ਫਾਰਗੈਟ ਕਰੇ, ਐਂਡ ਬ੍ਰੇਨ ਮੇਂ ਕੋਈ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਕਿਸੀ ਚੀਜ਼ ਕੋ ਫਰਗੈਟ ਕਰ ਸਕੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਮੂਵ ਔਨ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੋ ਵਿਦ ਅ ਫਾਰਗਿਵਨੈਸ. ਐਂਡ ਫਾਰਗਿਵਨੈਸ ਇਤਨੀ ਬੜੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਸਮੇ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਰਿਵੈਂਜ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਆਪਕੀ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਨਫ਼ਰਤ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਪਕੀ ਜੋ ਹੋਤੀ ਹੈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਫੀਲਿੰਗਸ, ਰਿਜੈਂਟਮੈਂਟਸ, ਵੋ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ. ਐਂਡ ਆਪ ਜਬ ਫਾਰਗਿਵ ਕਰਤੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੋ ਇੱਕ ਆਪਕੋ ਚੈਨ ਆਤਾ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਮੇਂ ਆਪ ਮੂਵ ਔਨ ਕਰਤੇ ਹੋ. ਯੇ ਤੋ ਵਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਹਮਨੇ ਕਿਸੀ ਨੇ ਹਮੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰਾ ਤੋ ਹਮਨੇ ਉਸਕੋ ਫਾਲੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਸਕੋ ਪੱਥਰ ਮਾਰ ਕੇ ਹੀ ਆਉਣਾ, ਆਪ ਛੋੜ ਦੇ,
उसको अपनी लाइफ में, अगर तो कोई आपके क्लोज है जिसके बगैर आपका गुजारा नहीं है, जैसे आपका हस्बैंड है या आपका बेटा है, तो तब तो आपको प्रोग्राम में आना है और फॉरगिव करने के तरीके सीखने हैं। एंड फॉरगिव करना हमारे लिए मस्ट है। अगर हम फॉरगिव नहीं कर पाएंगे ना, तो ना तो रिलेशनशिप बेटर होगा, ना इमोशनल बॉन्ड बनेगी, ना हम आगे चल सकेंगे, एंड वी शैल गो इनटू डिप्रेशन। एंड हम कहीं ना कहीं उसको विलन पोर्ट्रे करते रहेंगे, क्योंकि हम सोचेंगे कि देयर इज नो वे टू फॉरगिव दिस गलती, इस गलती को नहीं हम फॉरगिव कर सकते। लेकिन अगर आप देखें कि एक बंदा जो डाउन द हिल मतलब जा रहा है और बर्बाद हो रहा है, आप उसको फॉरगिव नहीं कर रहे, तो आप भी उसके साथ ही और नीचे खींच रहे, आप वो आपको भी नीचे ले जाएगा। सो कम से कम अगर आपने किसी की जान बचानी है, सबसे पहले उसको फॉरगिव कर दें। उसके लिए जो नेगेटिव फीलिंग्स हैं, रिजेंटमेंट वाली फीलिंग्स हैं, जो उसके साथ नफरत है, जो उसके साथ सारी चीजें हैं, इनको फॉरगिव कर दें। एंड फॉरगिव करने का मैं आपको एक मेथड बताता हूं, ये एक तरीका है कैसे फॉरगिव करना है। आपने उस इंसान की उस एक्ट के बारे में अपना पर्सपेक्टिव चेंज करना है। अगर आपने ये पर्सपेक्टिव चेंज कर लिया कि ये इंसान गंदा है, ये खराब है, ये करैक्टरलेस है, ये ऐसा सोचता क्यों है, इसको जहां आपने सोच लिया कि उसमें क्या खास है, मेरे में क्या कमी है, तो ये सारी की सारी चीजें आपको भी कमजोर कर देंगी एंड आपकी लो सेल्फ एस्टीम हो जाएगी। और उसकी बार कई रिलेशनशिप बनाने की वजह आपको लगेगा कि मैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हूं, हालांकि वो एक पार्ट ऑफ द डिजीज है। आप कहीं भी रिस्पॉन्सिबल नहीं हो। नो वाइफ, नो मदर, नो मदर इन लॉ इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिजीज ऑफ आर पेशेंट्स। आर पेशेंट्स आर गोइंग थ्रू अ डिजीज बिकॉज ऑफ वन जेनेटिक फैक्टर, द सेकेंड पार्ट इज द ब्रॉट अप पार्ट, उसके जो बिलीफ सिस्टम बने हुए हैं, एंड तीसरा उसके मूड डिसऑर्डर्स हैं, चौथा उसको बाहर जाके जो कंपनी मिलती है वो इस चीज में इंडल्ज हो जाता है। लेकिन ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि आपने फॉरगिव करने के लिए पर्सपेक्टिव चेंज करना। पर्सपेक्टिव क्या चेंज कर सकते हैं कि एक बीमार बंदा जिसका मूड ठीक नहीं हो रहा, वो पहले अपने नशे से मूड ठीक कर रहा था, पहले वो जायज तरीके यूज करता है, फिर नजायज तरीके यूज करता है। जब नजायज तरीका एक यूज होता है ना, तो उसके साथ कई और नजायज तरीके आ जाते हैं, तो आपकी सेल्फ एस्टीम लो हो जाती है, आपका मूड और भी ज्यादा खराब हो जाता है। तो फिर आपको मूड ठीक करने के लिए ना डिफरेंट डिफरेंट ड्रग्स की यूज करनी पड़ती है, और समटाइम्स फिर किसी इंसान को भी आपने यूज करना होता है। तो ये सब चीजें उस दायरे में आ जाती हैं जिसको आपको पर्सपेक्टिव चेंज कर सकते हैं कि हम जो इंसान गिर रहा है, जो जख्मी है, जो चल नहीं पा रहा अपनी लाइफ में, जो स्टेबल नहीं है, जो वैसे ही अपना नुकसान कर रहा है, उसको हम फॉरगिव ना करेंगे तो ये कोई मतलब जस्टिफाइबल नहीं है। हमने एक बीमार को करना, एक बीमार को तो हम कर सकते हैं ना, हमारी रिकवरी पॉसिबल, हमारी रिकवरी पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए अभी इमोशनल बॉन्ड बनने में टाइम लगेगा। तो आपने ये चीज करनी है कि हम क्या करते हैं, हम सेल्फ पिटी, एंगर, प्रोवोकिंग, और उसको बार बार झंझोड़ के कहते हैं कि इमोशंस पैदा करो, इमोशंस पैदा करो। इमोशन नहीं कर पाएगा, दिस इज नॉट समथिंग किसी का कान पकड़ के आप इमोशंस पैदा, यू लव मी, आप मेरे को प्यार नहीं करते, तो क्या आंसर देगा, नहीं मैं करता हूं, तो उसका क्या मतलब, आपको क्या सेटिस्फेक्शन मिली। अच्छा, तो मेनू चूज करना है, जानू चूज करना है, दसो की चूज करेगा, एट अ डिफिकल्ट क्वेश्चन तुसी किसी ने पूछ लो, तो मेनू चूज करना है कि उन्हें चूज करना है। अच्छा, जे तू ओदना फोन ते गल करनी है फिर मैं चलनी है छड़ के, वो की कहेगा तुहानू दसो, जे असीं उन्हें कहोगे मैं तैनू तलाक देना चाहुंदी हां, वो की कहेगा, वो कहिंदा काम सौखा हो गया। हाँ, हाँ तो बोलना है उसने, ये बोलना है, ये उसका डिजीज पार्ट बोल रहा है। तो आपको ये डिजीज को समझना पड़ेगा कि आपने ऐसी चीजें इसमें डालनी है जिसमें से है दो चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है कि जिम्मेवारी लेनी, आपने अगर जिम्मेवारी ली है, अगर आपने ये एक ठान लिया है कि आपने अपने पेशेंट को ठीक करना है ना, तो फिर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आप समझ लें, अंडरस्टैंड कर लें
कि आपको कभी भी कोई भी और डिजीज मिल सकती थी, ये एक साइकेट्रिक डिजीज है, बाकी और कैंसर भी है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट डिजीजेज है, और दुनिया की सारी बीमारियां आती हैं, तो ये भी एक ऑर्गन है और कुछ भी नहीं है, ब्रेन इज जस्ट एन ऑर्गन। अगर आप लंग डिजीज होती तो आप क्या करते, अगर किसी को जोड़ों की दर्द होती तो क्या करता, किसी की स्पाइन खत्म हो जाती है तो वो क्या करता है। तो आपने इस चीज को पर्सपेक्टिव चेंज करना है कि दिस इज नॉट डर्टी, इट इज जस्ट अनदर ऑर्गन। किसी को लंग की डिजीज है, किसी को किडनी की डिजीज है, किसी को ब्रेन की डिजीज है, नंबर वन। दूसरा आपने ये काम करना है कि आपका एक प्रस्पेक्टिव ये होना चाहिए कि चलो ये एक पर्पस ऑफ लाइफ है, इसमें कंसिस्टेंसी चाहिए और इसमें अपनी कॉमन सेंस यूज करनी बंद कर दें, क्योंकि हमें हमारे अंदर एक कोडिपेंडेंस आ जाती है और कोडिपेंडेंस भी हमारे ब्रेन का डिसऑर्डर ही है। तो एक पेशेंट के अंदर भी एक ब्रेन है, एक माइंड है, एक हार्डवेयर, एक सॉफ्टवेयर है, एंड हार्डवेयर में जब खराबी आती है तो वो डिसेप्टिव ब्रेन मैसेजेस भेजता है, और जो सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ होता तो वो डिसेप्टिव ब्रेन मैसेजेस को सच मान लेता है। तो हमारे अंदर भी होपलेसनेस, नेगेटिविटी, सस्पिशियसनेस, कंट्रोल करने की भावना, पुलिसिंग करनी, सारा दिन इन चीजों में लगे रहना, हमें भी ये लगता है फिक्र लगाओ, होपलेस रहो, ये चीजें काम है ये, लेकिन ये सारी हमारे ब्रेन की डिसेप्टिव मैसेजेस हैं। जैसे पेशेंट भी अपने डिसेप्टिव मैसेजेस की वजह से काम कर रहा है उसका माइंड, हम भी अपने डिसेप्टिव मैसेजेस की कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि अगर आपने अपने माइंड को अपग्रेड कर लेंगे, उसका सॉफ्टवेयर अप कर लेंगे, तो फिर आपका बिलीफ सिस्टम चेंज हो जाएगा, फिर आप अपने बिलीफ सिस्टम को नया बिलीफ सिस्टम देंगे कि ये जो डिसेप्टिव मरीन मैसेजेस हैं इनको रिकग्नाइज करना है और इन पे काम करना है। तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर आप एक चीज काम कर ली कि मैंने जिम्मेवारी लेनी है, एंड आपने बिगेन विद एंड इन माइंड करना है, आपने जब भी कोई काम करना है तो ये देखना है कि ये मेरी जिम्मेवारी है और ये मेरी खुद की जिम्मेवारी है, मैं किसी पे एहसान नहीं कर रहा, मैंने कोई ना कोई तो काम करना ही था, ये भी एक मेरा काम है। तो दूसरी बात है कि आप जो काम कर रहे हो इसका एंड एंड रिजल्ट क्या होगा। जब आप ये देखेंगे ना बिगिन विद एंड इन माइंड, तो आपको नेक्स्ट राइट थिंग मिलनी शुरू हो जाएगी, कि आपको पता है कि जो आप काम कर रहे हो इसका नतीजा क्या आएगा, फिर आपकी अप्रिहेंशन खत्म हो जाएगी, फिर आपका जो सॉफ्टवेयर है ना बिगिन विद द एंड इन माइंड में ही काम करेगा। एंड इसकी इंपॉर्टेंस इतनी है कि अगर आप ये प्रोग्राम अपने हस्बैंड को बचाने के लिए कर रहे हो ना, या अपने बच्चे को बचाने के लिए कर रहे हो, या अपने ब्रदर को बचाने के लिए कर रहे हो, अगर आपने अपना बिलीफ सिस्टम बिगिन विद द एंड इन माइंड कर लिया ना, तो ये आपके काम में भी काम करेगा, आपके स्कूल में भी काम करेगा, आपके बच्चों के साथ भी काम करेगा, आपके बिजनेस में भी काम करेगा, आपकी सारी एक्टिविटीज में अनकॉन्शियसली ये एक ही बिलीफ सिस्टम काम करेगा। आप किसी के साथ डील कर रहे हो ना, तो ये ना सोचना कि जो स्किल आपने यहां पे सीखी वो सॉफ्टवेयर आपने इंस्टॉल कर दिया, अगर ये सॉफ्टवेयर आपके अंदर ये इंस्टॉल हो गया ना बिगेन विद एंड इन माइंड, कि कोई आप काम करते हो तो आप सोच लें कि इससे मुझे खुशी मिलेगी, इससे मुझे सेटिस्फेक्शन मिलेगी, तो आपको फिर सारे कामों में यही होना है। तो आपको ये पता नहीं चलना कि यार मैं प्रोग्राम तो यहां पे कर रहा हूं तो इसका फायदा सब जगह पे क्यों हो रहा है, क्योंकि एक स्किल, एक सॉफ्टवेयर जब आप किसी सॉफ्टवेयर में डालते हैं तो वो सॉफ्टवेयर जो होता है एक जगह पे काम नहीं करता, सब जगह पे जनरलाइज काम करता है। तो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, एंड ये मिरेकल प्रोग्राम इसलिए सबसे बढ़िया प्रोग्राम है, ये आपके लिए भी काम करेगा। आप सुबह उठोगे बिगिन विद एंड इन माइंड, आप अपने टेक केयर करोगे बिगिन विद एंड इन माइंड, आप करोगे मैंने अपने आप को फिजिकली, इमोशनली, साइकोलॉजिकली फिट रखना है, ये बिगिन विद एंड इन माइंड है। कल को मेरी चीजें चली जाएंगी तो बिगिन विद एंड इन माइंड होगा। अच्छा, अगर आप कहते हो जैसे बहुत से लोग कहते हैं, बहुत से गुरु भी कहते हैं, फॉरगेट एंड फॉरगिव। अच्छा, आप फॉरगेट करना, अगर आप कमांड दोगे ना अपने ब्रेन को फॉरगेट, तो वो कमांड को सच मान लेगा एंड वो चीजें फॉरगेट करनी शुरू कर देगा, उसके बाद फिर आपका मेमोरी लॉस हो जाएगा। आपको वो तो बंदा फॉरगेट कर लेगा लेकिन आपकी याददाश्त जाती रहेगी। फिर इसका मतलब है रोज आपकी याददाश्त कम हो रही है, बिकॉज आपने अपने ब्रेन को खुद से ही कह दिया है फॉरगेट। तो अगर आप कहते हैं फॉरगेट नहीं करना, इससे मैंने लेसन सीखना है,
और मैंने लाइफ में ग्रो करना है और जैर जैर इस गलती को हमेशा से याद रखना है, लेकिन उसके लिए एक नेगेटिविटी नहीं क्रिएट करनी, तो इससे क्या होगा, आपकी याददाश्त बढ़िया रहेगी और आप ये विजिलेंट रहेंगे कि ऐसे बंदों से हमने अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करना है। बहुत से लोग टॉक्सिक भी होते हैं जो आते जाते आपको कुछ ना कुछ बैक बाइटिंग करते हैं, गॉसिप करते हैं, आपके करेक्टर के बारे में बात करते हैं, तो आपने उनको फॉरगेट नहीं करना, याद रखें। और उस जैसे कितने भी लोग आएंगे ना, उन सबको फॉरगेट ना करें, क्योंकि ये आपके लिए एक लेसन होगा कि आपने ऐसे लोगों को से दूर रहना है और कैसे डील करना है, एंड उनसे कितने अपने आपने उनको कैसे बचा के रखते हैं, क्योंकि ऐसे लोग तो आते रहेंगे, ये नहीं एक आएगा तो दूसरा नहीं आएगा, दूसरा भी आएगा, उस टाइम पे आपकी ये स्किल्स आपके लिए काम करेगी।